वो नलायक, जल्दी उठ, सुबह हो गई। जा, मेरे लिए जंगल से सेब देने वाली एक हाथी पकड़ ला। ठीक है माँ, जाता हूँ। मेरी माँ मुझे नलायक समझती है। आज जंगल से सेब देने वाली सबसे बड़ी हाथी पकड़ के लाऊंगा। मेरी माँ खुश हो जाएगी। वो हाथी, चल मेरे साथ, नहीं तो तुझे जान से मार दूंगा, समझी? लगे माफियास, कदे जेल कदे बेल, लगे आज जल्दी बाहर आओ, आपके लिए हाथी ले आया। अरे वाह बेटा, ये तो बहुत प्यारी हाथी है रे। चल सेब निकालते हैं। वो हाथी, चल सेब दे। अरे वाह बेटा,